वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज ये कोई डांस वीडियो नहीं है, आज थोड़ा सा यूनिक करेंगे। आज ट्राई कर रहा हूँ, पहली दफ़ा ब्लॉगिंग करते हैं और दिखाते हैं। आज जा रहे हैं खंडाधार, केंद्र खंडाधार। तो चलिए दिखाता हूँ आपको कैसा है हमारा केंद्र खंडाधार। मैं चला अकेले रास्तों पे ऐसे जैसे मेरे पीछे कोई भी ना, बढ़ता मैं गया ऐसे जैसे मुझे कोई भी ना रोक सका। वो ढूंढ रहे देखो मंजिल, मैंने माना रास्तों को अपना जहां। कभी कोई नोच खरोच के भागे, कभी कोई पूछे क्या तेरा पता। मेरा जो सफर है वही मेरा घर है, मुझको ना दुनिया की है परवाह। मैं हूँ मुसाफिर चलता रहे, जो चाहे रोके टोके मुझे कोई भी यहाँ। मेरे जो है सपने वही मेरे अपने, मुझको ना दुनिया की है परवाह। मैं हूँ मुसाफिर चलता रहे, जो चाहे रोके टोके मुझे कोई भी यहाँ। लोगों ने बोला इन रास्तों पे जाना नहीं, ख्वाबों के पीछे जाके कुछ भी है पाना नहीं। देखो जमाना में पुराना हूँ मुसाफिर, जिंदगी ऐसे कैसे कल का ठिकाना नहीं। पाया है जिससे खुद को पानी सा मैं बहना चाहूँ, डरता ना लहरों से मैं बादलों में रहना चाहूँ। छू लूं मैं आसमां सितारों से ये कहना चाहूँ, तुझको ये है ना पता। मेरा जो सफर है वही मेरा घर है, मुझको ना दुनिया की है परवाह। मैं हूँ मुसाफिर चलता रहे, जो चाहे रोके टोके मुझे कोई भी यहाँ। मेरे जो है सपने वही मेरे अपने, मुझको ना दुनिया की है परवाह। मैं हूँ मुसाफिर चलता रहे, जो चाहे रोके टोके मुझे कोई भी यहाँ। यूं तो मेरी भी सुबह होती थी किसी खास के साथ। बच्चा ना मत रहे मेरा फोन, नहीं तो मैं बोल दूंगा रे बाबा का। तूफान सा एक आया था, टूटा मैं घबराया था। अपनों को छीना ऐसे मैं कुछ ना कर पाया था। दिल की जुबान कह ना सका, कह ना सका। तो गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं। आज यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ है, तो चलो दिखाते हैं आपको कैसा है। ठीक है, बराबर पड़े हंसते भाई। नाचे की छलांग गाना बजा सुनी। आज भीड़ मतलब पूरा भयंकर भीड़ है आज। तो गाइस अभी थोड़ा सा चढ़ाई है, उसके बाद हमें अपना मंजिल दिख जाएगा, जिसके लिए हम इतने दूर से आए हैं। हाउ डू यू फील? बहुत मजा आ रहा है। चढ़ने के लिए फट रहा है साला। तो पे ऐसे जैसे मेरे पीछे कोई भी ना, बढ़ता मैं गया ऐसे जैसे मुझे कोई भी ना रोक सका। वो ढूंढ रहे देखो मंजिल, मैंने माना रास्तों को अपना जहां। कभी कोई नोच खरोच के भागे, कभी कोई पूछे क्या तेरा पता। मेरा जो सफर है वही मेरा घर है, मुझको ना दुनिया की है परवाह। मैं हूँ मुसाफिर चलता रहे, जो चाहे रोके टोके मुझे कोई भी यहाँ। मेरे जो है सपने वही मेरे अपने, मुझको ना दुनिया की है परवाह। मैं हूँ मुसाफिर चलता रहे, जो चाहे रोके टोके मुझे कोई भी यहाँ। देसो तो बहुत अच्छा ठीक है। लोगों ने बोला इन रास्तों पे जाना नहीं, ख्वाबों के पीछे जाके कुछ भी है पाना नहीं। देखो जमाना में पुराना हूँ मुसाफिर, जिंदगी ऐसे कैसे कल का ठिकाना नहीं। पाया है जिससे खुद को पानी सा मैं बहना चाहूँ, डरता ना लहरों से मैं बादलों में रहना चाहूँ। छू लूं मैं आसमां सितारों से ये कहना चाहूँ, तुझको ये है ना पता। मेरा जो सफर है वही मेरा घर है, मुझको ना दुनिया की है परवाह। मैं हूँ मुसाफिर चलता रहे, चाहे रोके टोके मुझे कोई भी यहाँ। मेरे जो है सपने वही मेरे अपने, मुझको ना दुनिया की है। अभी थोड़ा दिख रहा होगा मैं हूँ मुसाफिर चलता रहे, जो चाहे रोके टोके मुझे कोई भी यहाँ। यूं तो मेरी भी सुबह होती थी किसी खास के साथ। यूं तो मेरे भी हाथ में होता था किसी का हाथ। तूफान सा एक आया था, टूटा मैं घबराया था। अपनों को छीना ऐसे मैं कुछ ना कर पाया था। दिल की जुबान कह ना सका, कह ना सका। आती अभी ख्वाबों में भी मेरी
मुझको ना दुनिया की है परवाह, मैं हूँ वो मुसाफिर सब नया नया बना, चलता रहे, ये सब नहीं था। चाहे रोके टोके मुझे कोई भी यहाँ, मेरे जो है सपने वही मेरे अपने, मुझको ना दुनिया की है परवाह, मैं हूँ वो मुसाफिर चलता रहे, चाहे रोके टोके मुझे। वही मेरा घर है, मुझको ना दुनिया की है परवाह, मैं हूँ वो मुसाफिर चलता रहे, चाहे रोके टोके मुझे कोई भी यहाँ, मेरे जो है सपने वही मेरे अपने, मुझको ना दुनिया की है परवाह, मैं हूँ वो मुसाफिर चलता रहे, चाहे रोके टोके मुझे कोई भी यहाँ। फोन पे रेम्बो बना हुआ है, आपको दिख रहा होगा तो, और नहा रहे हैं सब लोग वहाँ पे। और ये देखो इतना बड़ा वाटरफॉल, बहुत ही बड़ा है, बना रहे हैं। यहाँ पे कुछ लोग हैं यहाँ पे, और ऊपर भी हैं कुछ लोग। मेरा तो हालत पूरा ख़राब हो गया, देखने पूरा पसीना पसीना हो चुका हूँ। तो अभी थोड़ा देर यहाँ पे फ़ोटो वोटो खिंचाते हैं, वीडियो बनाते हैं, उसके बाद चलते हैं अपने घर पे। यहाँ पे फ़ोटो शूट चल रहा है इनका। मैं तो अभी फ़ोटो उठाने के लायक ही नहीं रहा, मेरा फेस जो हुआ है ना। पर टट्टी देने वाला पोज मत कर रहे बाबा। हमारे प्रोफेशनलिस्ट ये कौन सा वाला पौधा है? देख देख पोज देख उंगली मत करना, समझा ना। आज अपना गाड़ी आ चुका है, अभी निकलते हैं यहाँ से, शाम होने को आया, अभी 4 बजने वाला है, तो निकलते हैं यहाँ से। चलो आज के लिए बस इतना ही। अभी मैं कोयटा पहुंच चुका हूं और अब वीडियो ख़त्म करते हैं, क्योंकि अभी वो शाम भी हो चुका है। घर पे जाएंगे तो मम्मी से डांट भी मिलेगा। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं